रेवाड़ी के कोसली इलाके में इंदिरा नहर में पानी ज़्यादा आने के कारण नहर अचानक टूट गई, जिससे कई एकड़ भूमि पर गेहूं और सरसों की गई बिजाई खराब हो गई। किसानों का आरोप है कि नहर की खस्ता हालत हो चुकी है। शिकायतों के बावजूद नहर की मरम्मत का काम नहीं कराया गया। दरअसल इंदिरा नहर रोहतक से कोसली होते हुए महेंद्रगढ़ की तरफ जा रही है। किसानों का कहना है कि नहर की खस्ता हालत हो चुकी है, जिसकी शिकायत कई बार वो विभाग को कर चुके हैं, लेकिन विभाग की तरफ से मरम्मत का कार्य नहीं कराया गया। यही कारण है कि पानी के तेज बहाव और नहर की खस्ता हालत होने के कारण नहर टूट गई, जिससे उनकी कई एकड़ भूमि पर की गई बिजाई खराब हो गई। ग्रामीणों का ये भी कहना है कि नहर पहले भी कई बार टूट चुकी है और वो कई बार शिकायत कर चुके हैं, लेकिन हर बार उन्हें इसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। टूटने का ये नहर टूटने का यही लापरवाही है जी। मुझे बार बार कहने से पुल पर बैठ के बीड़ी पी के चले जाते हैं। मैंने 3 दिन पहले भी हमारे गांव का एक राकेश है नहर महकमा में, उसे कहा था इसको डाउन करो भाई और ये करवाओ, समझो। इन्होंने नहीं डाउन करी और फुल और वो कर दी, समझा। फिर शाम को बोलते हैं कि 5 बजे मैं यहाँ बैठा था, तो चेयरमैन नहीं बैठे थे भैया पा, समझो। हम 5 बजे यहीं बैठे थे, हमारे पास नहीं कोई आया नहीं और कुछ, समझा। ये बोलते हैं हम 5 बजे चेक करके गए, कोई यहाँ नहीं आया। मेरी अपनी नॉलेज में महकमे की लापरवाही है। जो कर्मचारी हैं वो टाइम पर जो है ना, यदि देखें लीकेज को, तो ये नुकसान जो जमींदारों का हो रहा है वो नहीं होता। लगभग कितना नुकसान हुआ जमींदारों को? लगभग 30-35 एकड़ जमीन जो है ना बर्बाद हो गई। गांव में भी पानी जा चुका है? हाँ, गांव में कुछ नॉर्मल जो है ना मकानों तक पहुँचा है।